बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। काली खांसी के बारे में बताना चाहता हूँ, जिसमें अमूमन बच्चे मुब्तला हो जाते हैं और बड़ों को भी ये मर्ज़ लाहक हो जाता है और फिर खांसते खांसते मरीज़ का चेहरा सुर्ख और नीला हो जाता है, लेकिन बलगम है कि निकलने का नाम नहीं लेती। आपने लेनी है 6 ग्राम फटकड़ी सफ़ेद, उसको बारीक पीस लेना है और 180 ग्राम अर्के अजवाइन में मिलाकर उसको 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम या जिस वक़्त खांसी आती है उस वक़्त पिलाना है। इंशाअल्लाह ताला मरीज़ को आराम आ जाए।